हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज मैं आपके लिए एक और न्यू चैलेंज लेकर आई हूँ, बब चैलेंज, यहाँ डकार चैलेंज। और इस चैलेंज के लिए मैंने ले ली है ये स्प्राइट की बोतल ले ली है, जो है 750 ml की बोतल है ये। और बोतल ज्यादा बड़ी नहीं है तो छोटी सी, बट मेरे लिए काफी है। अगर डकार आनी होगी तो इससे आ जाएगी। मेन यहाँ पर है चैलेंज कंप्लीट करना। तो मैंने अभी के लिए तो फिलहाल मैंने यही इतनी बोतल ली है, इतनी बोतल ही मंगाई है। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए चैलेंज स्टार्ट करते हैं। ये जस्ट अभी खोल रही हूँ और ज्यादा ठंडी नहीं है ये, मतलब थोड़ी सी ठंडी है, ज्यादा ठंडी नहीं है। मैंने कब से पहले से ही फ्रिज से निकाल के रखी है, बहुत देर से। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं चैलेंज को। और साथ साथ काउंट भी करते रहना है कि टोटल कितनी बब हो गई है। कंटिन्यूसली आई जा रही है ना बब, तो ऐसे काउंट नहीं हो रहा है। तो आप करते हैं ना काउंट, वैसे 4-5 हो ही गई है। बब तो आई जा रही है कंटिन्यूसली। ये पी के ना, ये स्प्राइट वगैरह या लिम्का वगैरह ऐसी कोई चीज पी लो तो ये बब वगैरह, डकार वगैरह आ ही जाती है। ये थी बहुत लंबी वाली बब। बस अब ये खत्म होने वाली है। तो ये सारी
पूरी बोतल ये फिनिश हो गई है और डकार भी बहुत आई गई है। और थोड़ा सा वेट करती हूँ कि अभी और आती है नहीं आती है। एकदम से होता है ना कि आ जाती है एकदम से बीच में। वैसे डकार तो बहुत ज्यादा आई गई हैं, काउंट नहीं किया मैंने। अब जिसने काउंट किया तो मुझे बता देना प्लीज कमेंट करके। हो गई होंगी 15-20 डकार में भी। आई जा रही है डकारें। तो ये था मेरा आज का बर्प चैलेंजिंग वीडियो जो मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है और ये पूरी बोतल भी यहाँ पर खत्म कर दी है। तो अगर आपको मेरा आज का ये चैलेंजिंग वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।